फ्रेंड्स, दिस इज़ डॉक्टर आशीष और आज हम बात करेंगे कफ यानी खांसी के बारे में। खांसी यह बहुत ही कॉमन सिम्टम है जो जनरली सभी को होता है और यह एक बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। इसका काम है कि बॉडी के अंदर यानी स्पेसिफिकली छाती चेस्ट के अंदर कोई भी जो बॉडी को हार्मफुल चीज़ है, जैसे पोल्यूटेंट है या वायरस है या बैक्टीरिया या कोई भी अलग एलर्जन है, उसे एक तो आने से रोकना या आ गया है तो उसे बाहर निकालना। अब कफ के टाइप्स, तो कफ देखिए, एक ड्राई कफ रहता है कि जिसमें स्पुटम नहीं आता है। दूसरा एक प्रोडक्टिव या वेट कफ रहता है जिसमें स्पुटम आता है। कुछ कफ ऐसे भी रहते हैं जो शुरू में तो ड्राई रहते हैं पर बाद में वो प्रोडक्टिव बन जाते हैं। एक कफ के और आने टाइप से देखिए डे टाइम कफ यानी जो सिर्फ दिन में आता है। एक रहता है नॉक्चर्नल कफ जो सिर्फ रात में आता है और एक कंटिन्यूस रहता है जो रात दिन कंटिन्यू रहता है। इसके अलावा प्रैक्टिकल पर्पस के लिए कफ के और 3 टाइप है। एक एक्यूट कफ, दूसरा रहता है क्रोनिक कफ। एक्यूट कफ मतलब जो फर्स्ट एपिसोड है और जिसे 2-3 दिन ही हुए हैं आकर। क्रोनिक कफ यह रहता है कि जिसे 3 हफ्तों से, जो कि 3 हफ्तों से ज़्यादा है, मोर देन 3 वीक। और एक रहता है रिकरेंट कफ यानी मतलब जो महीने में से 3 से ज़्यादा बार आ रहा है। मतलब एक बार एक्यूट कफ अगर महीने में से 3 से ज़्यादा बार आए तो उसे रिकरेंट कफ कहते हैं। अब इसके बाद रहता है कफ के कॉजेस के बारे में। कॉजेस में देखिए, सब में पहला कारण है एलर्जी। एलर्जी से आने वाले कफ को एक हाइपर रिएक्टिव एयरवे डिसीज या बोलचाल की भाषा में ब्रोंकियल अस्थमा भी कहते हैं। दूसरा इसका कारण है कि इन्फेक्शन आपको पता है ये 2 टाइप का रहता है, एक वायरल एंड बैक्टीरियल। ये 2 मोस्ट कॉमन टाइप है, इसके अलावा भी टाइप है पर ये 2 मोस्ट कॉमन है। फॉरेन बॉडी एस्पिरेशन यानी मतलब अगर फॉरेन बॉडी में कोई चीज़, जैसे सपोज जो इन्फेंट्स है, ये इन्फेंट्स में देखा जाता है कि जो कोई एक पीनट है या ग्राउंड नट है, ऐसा कुछ अगर गलती से इनके छाती में चले जाता है तो इसके कारण कंटिन्यू कफ आते रहता है और वीजिंग रहती है। और एक और टाइप है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज, GERD जिसे कहते हैं। इसमें क्या रहता है कि हाइपर एसिडिटी रहती है। हाइपर एसिडिटी के कारण जब भी और पेशेंट जब सो जाता है तो सोते समय उसका क्या होता है कि जो एसिड है पेट में का वो ट्रकिया तक आता है। ट्रकिया में गले तक आकर उसे खट्टी डकार आती है या फिर हिचकी लगती है और उसके बाद ड्राई कफ आता है। यह एडल्ट में ही देखे जाता है। इसके अलावा पेशेंट में अगर शुरू में एलर्जी रही तो एलर्जिक कफ रहने के बाद कुछ दिनों से उसमें इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन कभी कभी पहले वायरल रहता है या बैक्टीरियल रहता है, या कभी कभी पहले वायरल रहता है और फिर बैक्टीरियल हो जाता है, यानी मिक्स इन्फेक्शन भी रह सकता है। अब चूँकि एलर्जिक कफ और इन्फेक्शियस कफ ये 2 कफ के बहुत कॉमनेस्ट कॉज है तो अपन अब इन दोनों के बारे में बात करेंगे। तो इन दोनों में कफ के अलावा और कौन से साइन एंड सिम्टम्स रहते हैं, तो वो रहता है राइनोरिया मतलब सर्दी या नेजल कंजेशन मतलब नाक बंद होना, पोस्टसी वोमिटिंग मतलब खास कर उल्टी होना, टैकिपनिया मतलब जोर से सांस लेना, डिस्ट्रेस मतलब सांस लेने में दिक्कत होना। टैकिपनिया में जोर से सांस लेता है और डिस्ट्रेस में क्या होता है कि सांस लेने में दिक्कत होती है, यानी उसको नेजल फ्लेयरिंग रहता है, यानी जो दोनों जो नासिकाएँ है वो फ्लेयर करती है, यानी फूलती है और कम होती है। कभी कभी गले में जो सुप्रास्टर्नम है यानी गले में एक ऐसा गड्ढा गिरता है और जो पसलियाँ है पसलियों के बीच में गड्ढा गिरता है, जिसे बोलते हैं इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन। और सब कॉस्टल रिट्रैक्शन मतलब पसलियों के नीचे पेट में भी गड्ढा गिरता है। यह लक्षण दिखते हैं। इसके अलावा ग्रंटिंग मतलब जैसे बुढ़ा आदमी जैसे कनता है वो उस तरह से उसकी आवाज़ आती है। स्ट्राइडर एक अलग टाइप है जिसमें कि जो सुप्रास्टर्नल नॉच है वहाँ पर गड्ढा गिरता है और पेशेंट का एक अजीब सा आवाज़ आता है और इसके साथ फीवर रहता है। फीवर या हाई ग्रेड भी रह सकता है, लो ग्रेड भी रह सकता है या कभी कभी अपसेंट भी रह सकता है। इसमें स्ट्राइडर जो है ये जनरली फॉरेन बॉडी एस्पिरेशन में रहता है। अब इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस यानी कफ के कारण का पता कैसे चलना है, यानी इसका कारण क्या है, तो उसके लिए अपने को डिटेल हिस्ट्री, पेशेंट की हिस्ट्री यानी पेशेंट को कफ कब शुरू हुआ, कितने दिनों में होता है, अच्छा कैसे होता है। इसके अलावा उसकी क्लिनिकल एग्जामिनेशन चेक करने के बाद में उसमें को चेस्ट में क्या है, उसकी कुछ इन्वेस्टिगेशन करना, जैसे एक्सरे चेस्ट हो गया, ब्लड के इन्वेस्टिगेशन हो गई, जो मैं आगे बताने वाला हूँ, और उसने अभी तक क्या क्या ट्रीटमेंट ली है। इन सब बातों पर से इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना पड़ता है। अब डायग्नोसिस में जनरली अपन फिर से दो चीज़ों पर बात करेंगे, एक एलर्जिक कफ और दूसरा इन्फेक्शियस कफ। तो इसका डायग्नोसिस कैसे होता है, तो जनरली देखिए, अगर नॉक्चर्नल कफ है, सिर्फ रात में ही आ रहा है, तो डेफिनेटली एलर्जिक कफ है। लेकिन ऐसा नहीं है कि एलर्जिक कफ सिर्फ रात में ही आता है, कभी कभी वो दिन में भी आ सकता है और दिन रात भी आ सकता है। इसका जो स्पुटम है यानी जो है वो वाटर ही रहता है, पानी के जैसे पतला रहता है स्पुटम। वीजिंग रहता है यानी जैसे सिट्टी बजती है ना,
कफ के साथ सिट्टी बजती है, ऐसा ऐसा आवाज़ आता है। ये कब आता है? लेकिन अगर प्रोडक्टिव कफ रहा तो कभी कभी एलर्जी में ड्राई कफ भी रह सकता है। वाटर स्पुटम रहता है या ड्राई कफ रहता है। अगर ड्राई कफ रहा तो फिर ये विजिंग नहीं दिखेगा। टैकिपनिया और डिस्ट्रेस भी रह सकता है, और सर्दी यानी राइनोरिया भी रहता है। दूसरा, इसका ऑनसेट एक्यूट रहता है, यानी अचानक शुरू हो जाता है। और क्या होता है कि अगर नेबुलाइज किया पेशेंट को ब्रोंकोडायलेटर या स्टीरॉइड से तो तुरंत कम हो जाता है। और इसके साथ में ट्रीटमेंट में और एंटी हिस्टामिनिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स रहते हैं कुछ, जैसे एक कॉमन ड्रग है एक लियोसेट्रिजिन विथ मॉन्टेल्यूकास्ट। लियोसेट्रिजिन और मॉन्टेल्यूकास्ट का एक कॉम्बिनेशन आता है, यह एक यूज़ करते हैं कॉमनली, ठीक है। और इसके बाद तुरंत कम होता है। और दूसरा क्या रहता है कि इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है पेशेंट के एपेटाइट है, मतलब भूख पर, एक्टिविटी पर, मतलब खेलने पर, सब प्लेफुल रहता है बच्चा, और उससे बुखार नहीं रहता है। यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि जो नेबुलाइजर है, जो ब्रोंकोडायलेटर और स्टेरॉइड से करते हैं, ये नॉन हैबिट फॉर्मिंग है। यानी ऐसे बहुत से एक मीथ है कि एक बार नेबुलाइजर दे दिया तो उसकी आदत लगा जाती है। ये एक मीथ है, इसकी आदत नहीं लगती है। इस पेशेंट की ये मीथ तैयार होने के पीछे रीज़न ऐसा है कि जिन्हें एलर्जिक कफ रहता है उनको सिर्फ नेबुलाइजर से ही रिलीफ गिरता है, और नेबुलाइजर अगर नहीं दिया तो तुरंत रिलीफ नहीं गिरता है। तो जो एलर्जिक कफ के पेशेंट है उनके पेरेंट्स को ऐसे लगता है कि मेरे बच्चे को नेबुलाइजर की हैबिट लग गई है, पर यह एक मिथ है, ये गलत है। अब इसके जो कॉजेस है, इसके कॉजेस में आता है एलर्जेंस आते हैं। एलर्जेंस के कारण जैसे डस्ट है, और अगर सपोज क्लाउडी या ह्यूमिड एनवायरनमेंट हो गया, कुछ कोल्ड फूड है जैसे आइसक्रीम, ठंडा पानी फ्रिज का, या कोल्ड ड्रिंक्स, या दही, खट्टी चीज़ें जैसे दही, इमली, यह खाने से यह फ्लेयर अप होता है, यानी ये इसके सिम्टम्स तैयार होते हैं। इसके सिम्टम्स भी ऐसे रहते हैं कि अलग अलग बच्चे में अलग अलग टाइप के रहते हैं, और अलग अलग एज में अलग अलग दिखते हैं। कुछ बच्चों में तुरंत ही विजिंग शुरू होकर टैकिपनिया डिस्ट्रेस शुरू हो जाता है, और कुछ बच्चों में सिर्फ कफ शुरू होता है लेकिन विजिंग नहीं रहता, टैकिपनिया डिस्ट्रेस नहीं रहता। कुछ पेशेंट में सिर्फ राइनोरिया रहता है, कफ नहीं रहता है, कफ बाद में डेवलप होता है। यह पेशेंट की इम्यूनिटी और उसके कोर्स ऑफ इलनेस पर डिपेंड करता है। अब अगला फैक्टर है इन्फेक्शन पर। तो इन्फेक्शन में देखिए, इन्फेक्शन में है कफ जनरली डे टाइम रहता है या कंटिन्यूस रहता है, सिर्फ नॉक्चर्नल नहीं रहता। बाद में यह कभी कभी वाटरी भी रहता है, येलोइश या ग्रीनिश भी रहता है। जैसे जैसे सीवियरिटी बढ़ती रहती है वैसे वो पहले येलोइश होता है, बाद में ग्रीनिश होता है। ग्रीनिश जो कफ है जनरली ट्यूबरक्लोसिस में रहता है। उसके बाद में चेस्ट में जो आवाज़ आती है वो क्रेपिटेशन बोलते हैं उसे। उसमें कैसा रहता है, जो रबिंग ऑफ हेयर, जब अपन दो बार हेयर्स जब एक दूसरे को रब करते हैं तब जैसा आवाज़ आता है वैसा आवाज़ चेस्ट में से आता है। उसके साथ फीवर रहता है, टैकिपनिया रहता है, डिस्ट्रेस, ग्रंटिंग, स्ट्राइडर रह सकता है। स्ट्राइडर या फॉरेन बॉडी में भी रहता है या कभी कभी वायरल इन्फेक्शन में भी रहता है। और इसका जो ऑनसेट रहता है यह सडन भी रह सकता, स्लो भी रह सकता, और रिकरेंट या क्रोनिक भी रह सकता, डिपेंडिंग ऑन द सिवियरिटी ऑफ द इलनेस, इम्यूनिटी ऑफ द पेशेंट एंड कोर्स ऑफ इलनेस। कॉज और ट्रीटमेंट पर सब पर डिपेंड है, और इसमें रिलीफ नहीं मिलता है, नेबुलाइजर करने पर रिलीफ नहीं मिलता है। और यह पेशेंट के एपेटाइट, एक्टिविटी, ग्रोथ, इन पर इफेक्ट करता है। उसकी थोड़ी ग्रोथ कम हो जाती है, यानी वजन बढ़ना कम हो जाता है, एक्टिविटी यानी खेलना कम हो जाता है, बच्चा चिड़चिड़ करता है, उसे कमजोरी महसूस होती है, खाना बंद हो जाता है। और इसके इन्फेक्शन दो टाइप के जनरल रहते हैं, वायरल या बैक्टीरियल, या इनिशियली वायरल देन बैक्टीरियल। तो यह अपन अब कारण के बारे में अभी अपन ने जानकारी ली। अब इसके अगले वीडियो में मैं आपको इसके इन्वेस्टिगेशन और ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस पर लाते रहूँगा। ओके, थैंक यू।